हेलो गाइज, हम अनबॉक्सिंग करेंगे इस वीडियो में ट्रांसपेरेंट कार। बहुत ही यूनिक है। वाओ, वेरी नाइस। देखिए, इसको बाहर निकालते हैं और ये ट्रांसपेरेंट है। वाओ, ब्यूटीफुल। अब इसको चलाएंगे, आपको दिखाएंगे, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए गाइज। वाओ, देखिए कितनी सुंदर है। और यहाँ से इसको ऑन करते हैं। वाओ, वेरी नाइस। देखिए, इसमें बहुत लाइटिंग बढ़िया जलती है और इसमें सब कुछ दिखता है अंदर। वाओ गाइस, देखिए इसके गियर कैसे चल रहे हैं। अब ये चलेगी। वाओ, वेरी नाइस। वाओ गाइस, वेरी नाइस। कितनी अच्छी है। वाओ, देखिए इसके पीछे कितना अच्छा पंखा लगा हुआ है। वाओ गाइस, देखिए ये रुक गई। वाओ, वेरी नाइस। देखिए गाइस, ये है ट्रांसपेरेंट कार। ये ट्रेन जैसी है। वाओ, देखिए इसके पीछे ये घूम रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। वेरी नाइस। और इसके गियर देखिए, सब कुछ गिरारी चल रही हैं। वाओ, कितनी सुंदर है। वेरी नाइस। इसके जो पिस्टन है, इंजन है, सब कुछ दिख रहा है। वाओ गाइस, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। वाओ, वेरी नाइस। देखिए गाइस, ये वापस हो जाती है। वाओ, वाओ गाइस, देखिए कितनी सुंदर है। देखिए गाइस, आपने देखी इतनी बढ़िया गाड़ी। देखिए गाइस, ये वापस आ जाएगी। वाओ, देखिए गाइस, ये वापस हो गई। वेरी नाइस। गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। देखिए गाइस, इसकी जो गिरारी हैं, गियर हैं, कैसे चल रहे हैं। वाओ गाइस, कितना सुंदर है। देखिए पीछे ये पंख लगा हुआ है। वाओ, ट्रांसपेरेंट कार है ये। वाओ गाइस। ओ नो नो, लाइक करें।